कि मेरे भाई हमारी जैसी जिंदगी जीने के लिए मौत से हाथ मिलाना पड़ता है छोटे, ऐसे नहीं चलते मुसीबत में ये खोटे सिक्के। खुद को इतना अमीर करो कि ये जो तुम्हारी शख्सियत के ऐब है ना, दुनिया को स्टाइल लगने लगे। मेरी लुबना जैसी 1000 लुबनाएं होंगी तुम्हारे आगे पीछे। मंजिल का तो पता नहीं पर रास्ता सब कुछ सिखा ही देता है। और अकेले चलना सीखे जनाब, क्योंकि सहारा कितना भी सच्चा हो एक दिन अपनी औकात दिखाई देता है। जिसकी नियति में राज करना लिखा है, फिर वह भले ही चाहे 14 वर्ष का वनवास क्यों न करे, पर बनेगा राजा ही। लाला जो होगा देखा जाएगा, मगर उठाया हुआ कदम पीछे नहीं जाएगा। मैं अपने हाथों में इक्का दबा के बैठा हूँ, तुम्हारे होश उड़ जाएंगे अभी, वो चाल बाकी है। मुझे बस जीतना है, आगे बढ़ना है। वो गली वो मोहल्ला वो काम सब छोड़ दिए तो मुझे पीछे खींच लेते हैं। मुझे जिंदगी में बस एक ही चीज से प्यार है, पैसे। मुझे चाहिए पैसे। पैसे के आगे दुनिया झुकती है, तो मुझे इतना पैसा चाहिए कि दुनिया मेरे आगे झुक जाए।